नमस्कार साथियों, जीवन ज्योति डॉक्टर शक्ति प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। मैं आज आपको एक ऐसी दवाई के बारे में बताऊंगा जो आयुर्वेद के अंदर बहुत ही ऊंचा स्थान रखती है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, ये एक जड़ी है जिसको हम कटेरी या कंटकारी के रूप में जानते हैं। मराठी में भुईरिंगणी, बंगाली में कंटिकारी, पंजाबी में कडियारी, तेलुगु में कूदा, द्रविड़ में कनकतरी, कन्नड़ में मलुच्चरी कहा जाता है। ये जड़ी बूटी बहुत ही प्रभावशाली है। इसके गुण मैं आपको बताता हूँ। इसके पंचांग की राख में पोटेशियम, नाइट्रेट, कार्बोनेट और सल्फेट होता है। पंचांग में वसा तथा रालयुक्त पदार्थ और डायोजेनिन पाए गए हैं। फलों में सोलेसोनिज और बीजों में से हरापन लिए पीले रंग का 19.3% तेल प्राप्त होता है। ये कटेरी उष्णवीर्य होने के कारण कफ वात का नाश करने वाली है। मंदाग्नि और पित्त विकार को दूर करने के लिए यह औषधि बड़ी प्रभावशाली है। तीक्ष्ण होने से कृमिधन और रेचन है। यह मूत्रल, कफनी सारस और ज्वरनाशक है। मूत्रल होने के कारण जलोदर, लीवर की वृद्धि, सुजाक, मूत्रघात और मूत्राशय की पथरी में भी ये औषधि लाभकारी सिद्ध हुई है। किंतु मैं आपको आज इस औषधि के बारे में बताऊंगा। दमा, कहते हैं कि दमा दम के साथ ही निकलता है, दमा की कोई औषधि नहीं है। किंतु मैं दावे के साथ कहता हूँ कि इस कटेरी को आप जो देख रहे हैं, पकने के बाद इसका ये फल पीला हो जाता है। ये फूल हैं, ये इसके फल हैं। किसी भी भाई बहन माता को यदि दमा की शिकायत हो, सांस की शिकायत हो, दूसरी मंजिल पे जाते ही तबीयत खराब हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो इस कटेरी को तोड़ लाएं। ये कटेरी दो जातियों की होती है, एक नीली पुष्पी तथा दूसरी श्वेत पुष्पी होती है। श्वेत पुष्पी में सफ़ेद फूल लगते हैं, इसका रंग भी श्वेत ही होता है। यह कम पाई जाती है। बसंत ऋतु में इसके फूल आते हैं। वर्षा ऋतु में यह गोल गोल फलों से लद जाती है, जैसे कि आप देख रहे हैं। और शरद ऋतु में फल पक जाते हैं। दिसंबर जनवरी में जाकर इसकी बेल प्राय जीर्ण शीर्ण थकी हारी हो जाती है। जब बसंत ऋतु आए और आपको दिखाई दे कि ये पेड़ या ये झाड़ी किसी सड़क के किनारे में लगी हुई है जिसमें ये बड़े बड़े कांटे होते हैं, ऐसे नीले रंग के फूल मिल जाएंगे आपको, ये फल मिल जाएंगे, तो आप इसको सावधानी से तोड़ लाएं, पूरा जड़ समेत। इसको छाया में सुखा लें। छाया में सुखाने के बाद इसका पंचांग बना करके मैं भी आपको दिखाता हूँ इसका पंचांग कैसे बनता है। सूखने के बाद इसको इस तरह से आप पीस लेंगे तो ये ऐसा बन जाएगा, जैसे आप देखते हैं जैसे धनिया जैसा पाउडर। इस पंचांग को हमने क्या करना है, 1 कप पानी में, जैसे कि 1 कप, इतना बड़ा 1 कप ले लिया, इतना बड़ा 1 कप पानी में हमने 1 चम्मच डालना है। ये इसका पूरा भर के 1 चम्मच ये हमने डाला। ये इतना 1 चम्मच डाल के पूरा पानी से भर लेना है। और पानी से भरने के बाद में इसको उबालना है। धीमी आंच पर इसको इतना उबालना है कि ये आधा रह जाए। जब ये आधा बच जाए तो इसके अंदर थोड़ा सा हींग डालना है आपको। हींग डालकर, जैसे मैं बताता हूँ आपको, हींग ये हींग होती है। इसका थोड़ा सा हींग इसमें डाल लेंगे तोड़कर। हींग और सेंधा नमक और ये इसका पंचांग, कटेरी का पंचांग मिला करके तीनों
आप इसमें इतना उबाल लें। उबालने के बाद में जो इतना बचेगा आप उसको लगातार 5 दिनों तक सेवन करें। मैं दावे के साथ कहता हूँ, कितना भी भयंकर दमा हो, सांस की बीमारी हो, सांस जम गई हो, आपकी सांस नहीं आ रही हो, रुकावट आ गई हो, तो आपको 5 दिनों के अंदर अंदर दमा बिल्कुल ठीक हो जाएगा हमेशा के लिए। आपकी सांस की बीमारी पूरी ठीक हो जाएगी। छाती में कफ भरा हुआ है तो इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। दूसरा, खांसी जो होती है बहुत भयंकर होती है। कई बार खांसी होने से आदमी को परेशानी आ जाती है। ये खांसी के लिए रामबाण औषधि है। आप इस कटेरी के पंचांग को 1 ग्राम चूर्ण के साथ 1 चम्मच शहद चटाने से हर तरह की खांसी ठीक हो जाती है। इस चूर्ण को 1 ग्राम चूर्ण ले लीजिए। ये 1 ग्राम चूर्ण 1 चम्मच शहद में डालकर और चटाने से हर तरह की खांसी ठीक हो जाती है। और इसका एक चमत्कारिक औषधि और भी है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई भाई ऐसे हैं जिनके सिर के बाल चले गए हैं, बाल नहीं हैं, वहाँ से गंजा हो गया है, जिसको इंद्रलुप्त भी कहा जाता है। ये इतना चमत्कारिक है ये कटीरी का पौधा कि इसके ये पत्ते हैं, इन पत्तों का रस जो है 20 से 50 मिलीलीटर रस, इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर और उस जगह मालिश करने से, मर्दन करने से आप देखेंगे कि आपके कुछ ही दिनों में आपके बाल आ गए हैं और वहाँ पे जितने भी कीटाणु हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो साथियों, आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करें। इसके लिए आप मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और अब मैं आपको आयुर्वेद में बहुत सारी, हमारे आयुर्वेद में ऐसी दवाएं हैं कि एलोपैथी की ज़रूरत ही नहीं है और आप आयुर्वेदिक से अपने अच्छा से अच्छा इलाज कर सकते हैं। एलोपैथी की दवाइयों को छोड़ दीजिए, आप आयुर्वेद इस्तेमाल कीजिए। ये आयुर्वेद की बहुत ही उत्तम औषधि है। आप लोग इसका प्रयोग करें और स्वस्थ रहें। नमस्कार।